Assalamu alaikum students. Today we are going to discuss the application of the electrostatics. In these applications we are going to discuss only three according to our book. First one is photocopier, second one is laser printer, and third one is inkjet printers. Now students, photocopiers. We want to make the photocopies of our huge documents in the easiest way and quickly. So there should be a machine which can make the photocopies. So simply we can define the photocopier as a machine that makes quickly and easily copies of documents. Is known as the photocopier. In this presentation we are going to discuss the working and construction of the photocopier. Now before going to start the construction or working of the photocopier, here I want to highlight a main or important parameter of the photocopier machine, which is the drum. Now this is the drum, which is the main part or most important part of the photocopier. We can called it as it is the heart of the photocopier. Now what is the drum? We can simply define it as drum is an aluminium cylinder, basically which is coated with a layer of selenium. Now here I want to highlight the two key points. First one is aluminium, which is an excellent electrical conductor, and second one is selenium, which is a photoconductor, means an insulator in the dark but becomes a conductor when exposed to the light. Now students, we are going to highlight the working steps of the photocopier. During these steps we will see the construction of the photocopier. Now we have an electrode which is called a chorotron, gives the entire selenium surface a positive charge in the dark. In second part we have a series of lenses and the mirrors focuses an image of a document onto the revolving drum. The dark and light areas of the document produce corresponding areas on the drum. Here we are going to highlight these two main parameters. First one is the dark areas retain their positive charge but the light areas become conducting and lose their positive charge, ending up neutralized. Now finally we have a positive charge image of the document remains on the selenium surface. Now we have a special dry black powder which is called toner, is given a negative charge and then spread onto the drum where it adheres selectively to the positively charged areas. Now it involves transferring process. Fourth process means, now it involves transferring the toner onto a blank piece of the paper. However, the attraction of the positive charge image holds the toner to the drum. To transfer the toner, the paper is given a greater positive charge than that of the image with the aid of another chorotron. Now in last we have the paper and adhering toner pass through the heated
pressure rollers, which melt the toner into the fibers of the paper and produce the finished copies. Now, I am going to summarize it as first step में अगर हम simply इसको define करते हैं तो हमारे पास एक electrode होता है जिसको हम corotron define करते हैं जिसका नाम corotron है और ये corotron हमारे selenium पर जो के coated होता है drum जो के aluminium का बना है उस पर corotron selenium को पॉजिटिव चार्ज देता है और इस वक्त ये डार्क में होता है ये लाइट का एक्सपोजर इस पर नहीं हो रहा होता अब सेलेनियम पे कंप्लीट पॉजिटिव चार्ज आ चुका है सेकंड स्टेप में हमारा वो डॉक्यूमेंट जिसकी हमें फोटोकॉपी बनानी होती है उससे लाइट रिफ्लेक्ट होकर ड्रम की तरफ आती है और यहाँ पर हमें दो एरियाज मिलते हैं एक डार्क और एक लाइट एरियाज डार्क एरियाज वो एरियाज होते हैं जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज बाकी रहता है यानी उस पेपर से जिस पेपर को हमें कॉपी करना है उससे लाइट रिफ्लेक्ट होकर जब ड्रम पर आती है तो ड्रम पर जहाँ जहाँ लाइट पड़ रही होती है वहाँ वहाँ सारा चार्ज न्यूट्रल हो चुका होता है और वहाँ से चार्ज ख़त्म हो जाता है जबकि ड्रम पर जिस जगह लाइट नहीं पड़ रही होती जहाँ लाइट का रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा होता वहाँ पॉजिटिव चार्ज बाकी रहता है हम सिंपली इसको कुछ इस तरह देख सकते हैं कि हमारे पास इन डार्क और लाइट एरियाज़ की वजह से पॉजिटिव चार्ज की एक इमेज फॉर्म हो चुकी होती है उस उन वर्ड्स की या उस राइटिंग की जो हमारे पास हमारे पेपर पे लिखा होता है यानी एक पॉजिटिव चार्ज से बनी एक इमेज हमें सेलेनियम सरफेस पर नज़र आती है उस डॉक्यूमेंट की जिसको हम कॉपी करना चाहते हैं अब थर्ड स्टेप के अंदर सिंपली हमारे पास टोनर होता है और टोनर के अंदर पाउडर फॉर्म में ड्राई इंक मौजूद होती है स्पेशल बात यह है कि टोनर में मौजूद इस इंक पर नेगेटिव चार्ज होता है अब हम इस इंक को जो कि टोनर में मौजूद होती है जब ड्रम पर स्प्रेड करते हैं तो उस वक्त ये नेगेटिव चार्ज्ड ड्राई इंक सिर्फ और सिर्फ उस जगह पर अट्रैक्ट होती है ड्रम पे जिस जगह पॉजिटिव चार्ज मौजूद होता है नाउ फोर्थ स्टेप में बिल्कुल सिंपल रिप्रेजेंटेशन है कि हमारे पास ये जो ब्लैंक पेज होता है जिस पे हमें अपने डॉक्यूमेंट को कॉपी करना होता है हम उसको पॉजिटिव चार्ज देते हैं और ये एक और कोरोट्रॉन वायर या इलेक्ट्रोड की वजह से हम इसको पॉजिटिव चार्ज दे रहे होते हैं तो ये पेपर जो ब्लैंक पेपर जिस पे हमें फोटोकॉपी कर रहे होते हैं इस पर टोटल पॉजिटिव चार्ज आ चुका होता है और अब हमारे पास ड्रम पर जो चार्जेस या जो इंक ड्राई फॉर्म में मौजूद होती है वो स्टिक हो जाती है हमारे इस ब्लैंक पेपर पर इसके बाद आखिर में हम इस पेपर को और जिसके ऊपर अभी तक जो इंक स्टिक हुई हुई होती है लगी होती है वो परमानेंट फॉर्म में नहीं होती तो हम इसको परमानेंट करने के लिए अपने इस पेपर को हीटेड रोलर्स में से पास करते हैं जो कि हमारी इस इंक को परमानेंट कर देता है Now students, we are going to discuss the laser printers. Laser printer work is largely due to the process called xerography. Xerography is the Greek words or combination of the two Greek words. First one is zero and second one is graphos, which means dry writing. Now we are going to discuss the working of the laser printer. It is very simple here. Now, initially we have the photoreceptor drum. Now, this is the photoreceptor drum which is charged positive
by the coronavirus. This is the coronavirus with charge positive, the photoreceptor drum, by applying an electric current on it. Now, second one is when the light of the laser beam hits the drum, whatever the areas that are exposed to the light are right of these electric charges. Third one is the areas that are not exposed to the light eventually make up the printed image. Now it is very simple. Here the areas onto the photoreceptor drum where we have light, they got neutralized, and the areas where we don't have light or not exposed to the light, they are the positively charged areas on the drum, or they make up the printed image. Now these areas which remain electrostatic then pick up the particles from the ink toner. Now finally, the heat generated by the printer melts the dry ink and then gets fused on the paper to create the printed image. Here now I want to summarize the working of the laser printer as students, इधर बड़ी simple सी एक चीज़ है. सबसे पहले तो हमारे पास एक photo receptor drum होता है जो के पॉजिटिवली चार्ज होता है. इसको पॉजिटिव चार्ज, ये जो कोरोना वायर है ये इसमें से जब करंट पास होता है तो करंट पास होने पर ये हमारे फोटो रिसेप्टर ड्रम को पॉजिटिवली चार्ज कर देता है. इसके बाद ये जो लेज़र बीम है इससे जब लाइट हमारे फोटो रिसेप्टर ड्रम पे पड़ती है तो बड़ी सिंपल सी दो पॉइंट्स हैं जिनको हम यहाँ नोट करते हैं. एक तो वो एरिया जहाँ पर लाइट का एक्सपोजर होता है और दूसरा वो एरिया जहाँ लाइट का एक्सपोजर नहीं होता. तो जहाँ लाइट का एक्सपोजर होता है यानी जहाँ लाइट पड़ रही होती है इस ड्रम के ऊपर, वहाँ पर चार्ज न्यूट्रलाइज हो जाता है, वहाँ चार्ज बाकी नहीं रहता, और जहाँ लाइट नहीं पड़ती वहाँ पर चार्ज बाकी रहता है और ये पॉजिटिव चार्ज होता है. इसके बाद वो एरिया जहाँ पर चार्ज बाकी रहता है टोनर से, नाउ दिस इज़ दी टोनर, टोनर से हमारे पास जो इंक होती है वो इसके ऊपर ड्रम की तरफ फेंकी जाती है, थ्रो की जाती है, और इस इंक पर नेगेटिव चार्ज होता है. और ये जो इंक होती है ये सिर्फ उस जगह पर जाती है या उस पॉइंट पे, उन एरियाज़ पे अट्रैक्ट होती है जहाँ पर ड्रम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज मौजूद होता है. नाउ इसके बाद ये जो ड्रम पर इंक लगती है, पेपर इसमें से पास होता है और ये ड्रम पर मौजूद इंक पेपर पर स्टिक हो जाती है. अभी ये इंक परमानेंटली स्टिक नहीं होती. इस इंक को परमानेंट स्टिक करने के लिए हम इसको जो हमारे हीटेड रोलर्स होते हैं उनमें से पास करते हैं, जिसकी वजह से ड्रम से पेपर पर आने वाली इंक परमानेंटली स्टिक हो जाती है. नाउ हेयर स्टूडेंट्स, आई वांट टू हाईलाइट द टू व्यूज ऑफ द लेजर प्रिंटर. नाउ दिस इज द फ्रंट व्यू विच वी हैव सीन और डिस्कस्ड. दिस इज द सिंपल व्यू ऑफ द लेजर प्रिंटर like as in our book. Now if we have back view of the laser printer which is like that. Now here I want to highlight these two main parameters which are called the heated rollers. Jab hamara photoreceptor drum hamare paper par ink ko stick kar deta hai to ye ink abhi stick परमानेंटली पेपर पर नहीं होती. जब ये पेपर इन हीटेड रोलर से पास होता है तो ये हीटेड रोलर्स इस इंक को जो कि पेपर पर होती है इसको परमानेंटली स्टिक कर देते हैं. नाउ दीज आर दी टू डिफरेंट व्यूज ऑफ लेजर प्रिंटर. Now students, we are going to discuss the inkjet printers.
Now we have simple working of the inkjet printer. Now first one is we have inkjet printer is another type of the printer that uses electric charges in its operations while shuttling back and forth across the paper. The inkjet printer head ejects a thin stream of the ink. During their flight, the droplets pass through two electrical components. First one is an electrode and second one is the deflection plates or a parallel plate capacitor like. Now secondly, when the print head moves over regions of the paper that are not to be inked, the charging control is turned on and with an electric field is established between the print head and the electrode. As the drops pass through the electric field, they acquire a net charge by the process of induction. The deflection plates divert the charged droplets into a gutter and thus prevent them from reaching the paper. Now finally, whenever the ink is to be placed on the paper, the charging control responding to the instructions from the computer turn off the electric field. The uncharged droplets fly straight through the deflection plates and strike the paper. Now students, again I am going to summarize the working of the inkjet printer as students, ये बिल्कुल सिंपल सी इसकी वर्किंग और इसकी कंस्ट्रक्शन है. सबसे पहले तो अगर हम यहाँ देखें तो हमारे पास एक इंक सप्लाई होती है. इसमें लिक्विड फॉर्म में इंक मौजूद होती है. पंप के थ्रू इस इंक को सक किया जाता है और ये इंक नोजल तक पहुँच जाती है. ये बिल्कुल उसी तरह का नोजल है जिस तरह हम अपने परफ्यूम बॉटल्स को जब प्रेस करते हैं तो उसमें से परफ्यूम ड्रॉप्स के फॉर्म में निकलता है. ये बिल्कुल इसी तरीके का नोजल होता है. नाउ तो इंक पंप के थ्रू नोजल तक पहुंचती है और नोजल से ड्रॉप्स की फॉर्म में आगे मूव करती है. नोजल के फौरन बाद इलेक्ट्रोड होता है, ठीक है. इसके बाद अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर डिफ्लेक्शन प्लेट्स होती हैं जिनके दरमियान मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट की जाती है और इसके आगे हमारा पेपर होता है और जो नीचे हम पोर्शन देख रहे हैं ये पोर्शन गटर का पोर्शन है जिसमें हमारी जो इंक होती है जो हमें पेपर पर प्रिंट नहीं करनी होती वो वापस इंक सप्लाई की तरफ मूव कर जाती है. नाउ अब सिंपली जब हम पंप के थ्रू इंक सप्लाई से इंक को सक करते हैं और ये नोजल तक आती है तो नोजल के बाद ड्रॉप्स की फॉर्म में ये इंक आगे मूव कर रही होती है. अब हम पहले इसको कुछ यूं डिफाइन करते हैं कि ये जो इंक हम आगे की तरफ भेज रहे हैं इसको हमें पेपर पर प्रिंट करना है. नाउ तो जब ये इंक जिसको हमें पेपर पर स्ट्राइक करवाना होता है तो ये इंक इलेक्ट्रोड्स के दरमियान मूव करती है और कंट्रोल यूनिट्स या चार्जिंग कंट्रोल कंप्यूटर के थ्रू इंस्ट्रक्शंस देता है इलेक्ट्रोड्स को कि ये इसको चार्ज ना करें. यानी यूँ समझ लीजिए कि ये ऑफ हो जाते हैं और जो ड्रॉप्स होते हैं इन पे कोई भी चार्ज नहीं होता और ये डिफ्लेक्शन प्लेट्स के दरमियान अनचार्ज पार्टिकल्स यानी ड्रॉपलेट्स मूव करते हुए स्ट्रेट पेपर पे जाके हिट करते हैं और पेपर पर अपना इमेज या अपनी फॉर्मेशन करते हैं, पेपर पर जाकर स्टिक होते हैं. नाउ अब इसका जो सेकंड पार्ट है कि जब हमें पेपर पर कुछ नहीं लिखना होता यानी हमें
इंक को पेपर की तरफ नहीं लेके जाना होता, तो अब ये चार्जिंग कंट्रोल जो कि कंप्यूटर से इंस्ट्रक्शंस ले रहे होते हैं, ये इलेक्ट्रोड्स को इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि वो इन ड्रॉपलेट्स को चार्ज कर दें। जैसे ही ये ड्रॉपलेट्स चार्ज होते हैं, इन पर चार्ज आता है, ये डिफ्लेक्शन प्लेट्स के दरमियान मूव करते हैं। और ये बात हमें मालूम है कि जब कोई भी चार्ज डिफ्लेक्शन प्लेट्स यानी मैग्नेटिक फील्ड के दरमियान मूव करता है तो वो डाइवर्ट होता है, अपने पाथ पर स्ट्रेट नहीं मूव कर पाता, वो डाइवर्ट होता है। तो जब कोई पार्टिकल इन डिफ्लेक्शन प्लेट्स के दरमियान मूव करता है तो वो डाइवर्ट होता है और डाइवर्ट होकर गटर की तरफ जाता है। गटर में जाने पर इस इंक को हम वापस इंक सप्लाई में स्टोर कर लेते हैं और इसको हम दोबारा इस्तेमाल कर पाते हैं। नाउ दिस इज द सिंपल वर्किंग एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ द इंकजेट प्रिंटर्स। नाउ स्टूडेंट्स, आई हैव वेरी सिंपल क्वेश्चंस टुडे। माय फर्स्ट क्वेश्चन इज दिस, व्हाट इज द ज़ीरोग्राफी? नाउ यू विल डिफाइन व्हाट इज द ज़ीरोग्राफी। एंड सेकंड वन इज, गिव एनी टू एग्जांपल्स ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अदर देन द फोटोकॉपियर, लेजर प्रिंटर एंड इंकजेट प्रिंटर। थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स, हैव अ गुड डे।